हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू स्टडी नेटवर्क। आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ मैकवेरी कोल्ड टेबलेट के विषय में। तो अतः आपसे अनुरोध है कि इस वीडियो के अंत तक बने रहें और आप आसानी से जान सकते हैं कि मैकवेरी कोल्ड टेबलेट किस चीज़ के लिए यूज़ होता है, मैकवेरी सिरप किस चीज़ के लिए यूज़ होता है। एक्चुअली अभी जो मौसम जो चल रहे हैं वो बिल्कुल शरद टाइप के हैं, बरसात के मौसम है, तो इसमें ज़्यादा संभावना रहती है सर्दी खांसी बुखार होने की। तो आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ मैकवेरी कोल्ड। जैसे आप सर्दी जुकाम से बिल्कुल पीड़ित हैं तो आप कौन सी दवा लें, कौन से एंटीबायोटिक लें ताकि आपके जो है सर्दी जुकाम जो है वो बिल्कुल ठीक हो जाए। तो जैसा कि मैकवेरी कोल्ड टेबलेट ये कंपनी जो है मैक्लियोड्स फार्मा, जो कि बहुत बड़ी कंपनी है मैक्लियोड्स फार्मा, उसी की है। ये पैरासीटामोल, इसमें जो है आप कंपोजिशंस देख सकते हैं कि पैरासीटामोल 500 mg है, क्लोरोफेनार्मिन मेलिएट 2 mg है, फेनिलफेरिन 10 mg है और सैफिन 30 mg का। इसके कंपोजिशंस ये सब हुए और इसके वर्क आज मैं जानना चाहूँगा। जैसे कि पैरासीटामोल का काम हो गया वही बुखार वगैरह को कम करना, इसमें क्लोरोफेनार्मिन शरीर को रिलैक्स देना, फेनिलफेरिन हो गया आपका सर्दी जुकाम दोनों के लिए आ गया, क्लोरोफेनार्मिन सैफिन सारा जो है इसमें इंग्रेडिएंट्स जो मिले हुए हैं सारे सर्दी जुकाम से रिलेटेड है। और इसके साथ आप एक एंटीबायोटिक भी ले सकते हैं, सेफेक्सिम 200 mg का। जैसा कि मैं डोज बताने जा रहा हूँ, अगर 6 साल से ऊपर के बच्चे हैं, 6 साल से लेकर 14 साल के बीच, तो मैकवेरी कोल्ड हाफ टेबलेट चलेगा और सेफेक्सिम 100 mg का एक टेबलेट चलेगा। वो सुबह और शाम दिन में 2 टाइम चलेंगे। 14 साल से ऊपर के लोगों के लिए मैकवेरी कोल्ड टेबलेट जो है सुबह और शाम चलेगा और सेफेक्सिम 200 mg सुबह और शाम चलेगा। बच्चों के लिए ड्रॉप आएगा मैकवेरी कोल्ड का और सेफेक्सिम 50 mg का आएगा टेबलेट, 0 से 6 साल के। जैसा कि मैकवेरी कोल्ड टेबलेट आपके विषय जो बताने जा रहा हूँ उसका MRP बहुत ही कम है, 26 रुपये 50 पैसे में 10 गोली आएगी, यानी 2 रुपया 65 पैसे एक टेबलेट के पड़े, बहुत कम कॉस्ट है। सेफेक्सिम की थोड़ी सी ज़्यादा पड़ेगी हो सकता है। और ये जो दोनों टेबलेट हैं आप बिल्कुल हर मेडिकल स्टोर से प्राप्त कर सकते हैं, किसी भी डॉक्टर से, किसी भी प्रैक्टिशनर से, किसी भी मेडिकल स्टोर से आप पता कर सकते हैं कि ये मेडिसिन किस चीज़ के लिए आती है और इसका क्या डोज है। तो इसी टाइप की वीडियो हर बार मैं लाता रहता हूँ, लाता रहूँगा और हर बंदे से मैं एक ही गुजारिश करूँगा कि मेरे चैनल को जो नए आए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और हर बार मैं न्यू वीडियो लाता रहूँगा इसी से रिलेटेड। तो धन्यवाद दोस्तों।